मुस्कान जी आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान सुनिएगा। बड़े ही प्यार से आपके लिए मैंने लिखा है। शायरी का अगर एक लाइन भी अच्छा लगेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वफ़ा के नाम से मेरे सनम अनजान थे, वफ़ा के नाम से मेरे सनम अनजान थे, किसी की बेवफाई से शायद परेशान थे। हमने वफ़ा देनी चाही तो पता चला, हमने वफ़ा देनी चाही तो पता चला, हम खुद बेवफ़ा के नाम से बदनाम थे, हम खुद बेवफ़ा के नाम से बदनाम थे।